एक आदमी हमें मिला, उसने कहा कि महाराज जी नेचर और सिग्नेचर कभी बदलते नहीं है। हमें बड़ी हंसी आई। वो बोले क्यों? बोला कि आप हंसे क्यों? हमने कहा भैया नेचर और सिग्नेचर दोनों बदल जाते हैं। उंगली पर चोट लगे तो सिग्नेचर बदल जाते हैं और दिल पर चोट लगे तो नेचर बदल जाते हैं। इसलिए जिंदगी को बहुत सावधानी पूर्वक जियो, होश में जियो, सरलता से जियो। जोश के साथ होश बहुत जरूरी है, क्रोध के साथ बोध बहुत जरूरी है। कोई नरम है तो तुम गरम मत हो, तुम भी नरमता से पेश आओ।